रिपोर्ट सैयद मंजर बुखारी। घोटकी के गांव उबल मीर बहर में मेराठी बरादरी के दो ग्रुपों के दरमियान मामूली बात पर झगड़ा हो गया, जिसके नतीजे में एक शख्स रहीम बख्श मेराठी जख्मी हो गया। झगड़े के दौरान तलक कलामी शिद्दत इख्तियार कर गई और हाथापाई तक बात पहुंच गई, जिसके बायस रहीम बख्श मेरानी जख्मी हो गए। जख्मी को फौरी तौर पर तालुका अस्पताल घोटकी मुंतकिल किया गया, जहां उन्हें तिबी इमदाद फ्राहम की जा रही है। जख्मी ने इल्जाम आयद करते हुए बताया कि मुलजमान रोशन, जाहिद, मुमताज, राजा और रियाज ने उस पर हमला किया और उसे तशद्दुद का निशाना बनाया। वाक़े की इत्तला घोटकी के सेक्शन थाने में दे दी गई है, जहां पुलिस मजीद कार्रवाई कर रही है। मुतासिर ने SSP घोटकी से मुतालबा किया कि वाक़े का फौरी नोटिस लिया जाए और मुलव्वस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करते हुए उन्हें इंसाफ फराहम किया जाए।